अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल है? ठीक हो? तकड़ा डरियो ए साडा जवान अंदा पे साथ किदेम साथ हो? तेम साथ। अच्छा हाल सुना। क्या हाल सुनाऊं? हाल ते कुड़ा कहना दे ओ उर्दू विच हाल है सारा हाल ही थे। बलोच के च हाल आ देना हाल सुना। अच्छा तू हाल वाल करें तो हाल हाल वाल हवा कर ना। कितना गईदा? मैं थे हमें अच्छा बट ये क्या चाहती होती मच डिंगा क्यों की थी पई? ए हाँ ए इमे नवा डिजाइन पे अपने में नवा डिजाइन मतलब है तू जीनियर बन गई पाकिस्तान को हण तू सुधरे से। जी हाँ बिल्कुल ये ते पक्की पक्की बात है। बात है भाई। अच्छा कितनी पढ़ रहे हो? हैं? पढ़ कितनी रहे हो? अबे हम स्कूल कभी गए ही नहीं। वो कैसे जूनियर बनोगे? हमको ऐसे ही आता है। हाँ ये शेर सुनाओ अल्लामा इकबाल का। अल्लामा इकबाल का शेर नहीं सुनाओ तो सही यार। ये शेर ही नहीं है। क्या है पे लिखा हुआ है ना? तुम ये पढ़ो ना, तुम पढ़े लिखे हो। दोस्त ये शेर नहीं है, आप बताओ। शेर है लेकिन इसको आ नहीं रहा है। भाई पढ़े लिखे तुम हो ना, तुम बताओ कुछ। मैं बताऊं? पूरा कांटा में हमारे राब्ता किया है, वजह जगह ज़मीन है, ऐसे कदर कहते हैं। बस यार तुम अनपढ़ है। नहीं हम अनपढ़े नहीं है भाई, हम पढ़े लिखे तो है लेकिन तुमने उल्टा पढ़ा है यार। तुम सुनाओ ना फिर। नहीं तुम पूरी कायनात है वो तुम कांटा है, ये कांटा है। कांटा है या क्या है दोस्त? आपको पूरी नहीं कायनात में हमारे रहने की वाहिद जगह जमीन है, इसकी कदर करें। अच्छा हाँ ये लिखा ऐसे ही है। है। सब पढ़े लिखे अबे लिखे यार बैठे हैं। तुमको नहीं आ रहा है। ये मुझको नहीं आ रहा है, उनको दिखाओ उनको कीमत आएगा। 7 रुपए है। ये 7 रुपए का है? नहीं कितने का है? रुपए के 5 हैं। झूठ है। नहीं होगा